हेलो एवरीवन, आई एम रेंसन एंगी। मैंने आज अपने उत्तराखंड के लिए कुछ पंक्तियाँ लिखने की कोशिश करी है। वैसे तो अपने उत्तराखंड को पंक्तियों या शब्दों में उतार पाना संभव नहीं है, पर मैंने कुछ कोशिश करी है। आशा करती हूँ आपको मेरी यह कोशिश जरूर पसंद आएगी। सर्दी की ऋतु जब आती है, पहाड़ों की रंगत और बढ़ जाती है। सर्दी की ऋतु जब आती है, पहाड़ों की रंगत और बढ़ जाती है। बर्फ रूपी चादर ओढ़े पहाड़ वृक्ष वादियाँ झूम झूम इतराती है। बर्फ रूपी चादर ओढ़े पहाड़ वृक्ष वादियाँ झूम झूम इतराती हैं। झरनों का पानी ऐसे बहता है जैसे उनको ठंड से कोई फर्क नहीं पड़ता है। झरनों का पानी ऐसे बहता है जैसे उनको ठंड से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लहरा लहरा के मटक मटक कर अपना फुकार वो भरता है। लहरा लहरा के मटक मटक कर अपना फुकार वो भरता है। कितना सुंदर वो दृश्य लगता है। धुंधला जाता है हर मंजर, बादल रूपी कोहरा जब जमीन पर उतर कर छा जाता है। धुंधला जाता है हर मंजर, बादल रूपी कोहरा जब जमीन पर उतर कर छा जाता है। कहीं पर है ऊंचे ऊंचे पहाड़ तो कहीं पर है गहरी खाई। कहीं पर है ऊंचे ऊंचे पहाड़ तो कहीं पर है गहरी खाई। सुंदर कितनी लगती है जैसे स्वर्ग ही से वो उतर कर है आई। सुंदर कितनी लगती है जैसे स्वर्ग ही से वो उतर कर है आई। उत्तराखंड की सुंदरता देखकर, उत्तराखंड की सुंदरता देखकर स्वयं उर्वशी भी शर्माई। हर कोई मोहित हो जाता है, हर कोई मोहित हो जाता है देखकर उत्तराखंड को भाई। पहाड़ों की बात निराली है, पहाड़ों की बात निराली है। शुद्ध हवा वहाँ का और शुद्ध पानी है। पहाड़ों की बात निराली है, शुद्ध हवा वहाँ का और शुद्ध पानी है। वहाँ के लोगों से मिलता प्यार ऐसा, वहाँ के लोगों से मिलता प्यार ऐसा जैसे बिछड़े मिल रहे हैं बहने और भाई। एक बार जो उत्तराखंड की वादियों में जाएगा, एक बार जो उत्तराखंड की वादियों में जाएगा, तन भले ही शहर आ जाएगा पर मन तो वहीं रह जाएगा, पर मन तो वहीं रह जाएगा। थैंक यू।